अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज ये होंडा सिटी गाड़ी है और इसकी कंडीशन आप इंजन की देख सकते हैं। ये चेक करें, ये ऑयल की गेज है और गेज लगी हुई है, उसके बावजूद भी गाड़ी देख लें कितना कंप्रेशन दे रही है। ये चेक करें और अभी मैं आपको दिखाता हूँ। ये चेक करें, ये चेक करें और ये ठंडी गाड़ी है। और ये चेक करें, इतनी सलेंसर में से धुआं इसका नहीं है जितना इसका मोबिल कप से है। और ये गाड़ी हम लेके आए हैं, हमें किसी ने बताया कि बिलाल मैकेनिक है, ये उस्ताद जी हैं। और अभी इस गाड़ी का हम इंजन बनाएंगे और इसका इंजन बना के आपको पूरी वीडियो प्लीज़ देखिएगा और आपको पता चलेगा इसमें क्या मसला था, किस वजह से इतना ये धुआं दे रही थी।